and does not represent real life. खाना खा के फिर आऊंगा Please play in moderation, take frequent breaks, and play मलकंड responsibly. नहीं राउंड मलकंड आए तो Team match. Let's go. The blue team has scored for the first time! भाई लेफ्ट राइट भी संभाल लो, तभी सेंटर में रहोगे क्या भाई? जितने भी असॉल्टर है लेफ्ट राइट संभाल लो। हम स्नाइपिंग वाले यहाँ देख लेंगे। तुम तो भाई फुल स्ट्रेटेजी बना के आओ यार। भाई ये वाला मैप ही ऐसा है भाई, क्या करे भाई? लेफ्ट राइट संभाल लो तो हम लोग स्नाइपिंग करके थोड़ा कुछ कर सकते हैं फिर। Killing spree for the red team! देखो लेफ्ट साइड से फेल गया भाई। लेफ्ट साइड से वो लोग पुश करेंगे क्योंकि सब लोग सेंटर में रहेंगे तो भाई। चलो ठीक है, मैं देख रहा हूँ। चलो ले लेफ्ट से मार दिया, पीछे से आ रहा नंबर 8। The blue team is unstoppable! लेफ्ट से फेल के जाएंगे वो, लेफ्ट राइट दोनों से फेल के जाएंगे। अरे मैं मानस तू आ मेरे साथ लेफ्ट से नंबर पाँच है ना तू? साले सेट नहीं होने दे। लेफ्ट क्लियर कर ना जा रहे, कभी लेफ्ट जा रहे हैं साले, कहां से आ रहे हैं भाई? सेट भी नहीं होने दे रहे यार ये लोग। मैंने लेफ्ट क्लियर कर दिया। Enemy down. ओ गलत है। Kill. क्या नंबर है? कौन था? No mercy. मैं था। पर तुम ये नेट कौन डालता? गन मारना तुमसे। नेट अभी मेरे हाथ में पिंड था नेट। नेट आता कहाँ पे? नेट तो होता ही नहीं है। Killing spree for the red team! अब इनको जगह नहीं मिल रही बैठने की, मैं इनको बताते हैं। Clear. अरे Reloading. Dead. अरे फेल गया 70। भाई 1 HP था ना विधान। The red team is in the lead! अरे इसके लिए मैं स्लाइड करके आया कि तू बच सके, तू बचा ही नहीं। Dead. ओए गलत सीन फुल गलत भाई तुम सीन। तो बहुत बढ़िया स्नाइपिंग कर लेते हो यार। Nice अरे shot. खोपड़ी गोल भी बनती थी। Enemy down. बताया ना मैंने, कहा सेंटर संभाल लेंगे बस लेफ्ट राइट संभाल लो। Killing spree for the red team! Watch out! Expired. Cover me. हेड का है 7 नंबर कौन है? अरे नहीं Dead. नहीं दे दिया था भाई, बारिश ही ना भाई। Killing spree for the red team! Kill. Reloading. खोपड़ी दिखाने तो दोस्तों बस। अरे भाई अब फेल गया। खा गया भाई, शैडो खा गया भाई। अब पाया, बहुत देर बाद पाया। बहुत देर में टोपी दिखाने की बातें हो रही थी, खोपड़ी खुल गई। दो बैठे भाई। वो भाई परेशान। अरे मार एक HP उनको वो सीढ़ी पे बैठ गया ना जाके, सीढ़ी पे उधर उस साइड सीढ़ी का फायदा उनको ये है ना। कौन कहाँ से? अरे ऊपर है। अरे भाई लास्ट एक 3 नंबर है भाई, दिख नहीं रहे भाई वो। ओ भाई क्या मिस हुआ।
Great. You're about to win. The blue team doesn't have a lot of time left. अरे मारा था क्यों नहीं है? अरे तू भी स्नाइपिंग करने लगा क्या? Half of the match is No. over, and the red team is in the lead. Cover me. अरे भाई चलिए अरे स्पाइडर अरे क्या बंदा हत्तू ये आदमी। तुम्हें क्या लगा टीममेट है? हाँ अरे 7 नंबर कौन है भाई ये? Red team victory. किलर भाई, किली किली